feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? भाई स्नो स्टॉर्म में फंस गए हैं। हाथ देख लो, जगह जगह से कट स्टार्ट हो गए हैं। और ये देखो फ्रॉस्ट बाइट ऑलमोस्ट। भाई पुलिस रिकवरी करने आई थी और खुद फंस चुकी है। रिकवर नहीं हो पा रही है खुद रिकवर नहीं हो पा रही है भाई। यहाँ हालत इतनी ख़राब हो गई है, लोग ना अपनी गाड़ियाँ छोड़ के वापस पैदल आते दिखे हमें। तरफ तो पहले सब ऐसे एंजॉय करते हैं भाई, स्नोफॉल स्नोफॉल स्नोफॉल। फिर अब वहाँ से 1 किलोमीटर से हमने सबको जगह दी थी, रिवर्स में लाया हूँ मैं 1 किलोमीटर। अगली साइड 8-9 गाड़ियाँ खड़ी हैं, सब स्लिप हो रहे हैं, तो थोड़ा पीछे जाके देख रहे हैं कि क्या करवा दिया इस वाले कैंपर वाले को साइड। और ये खा रहा हूँ मैं भाई, ये बचा है बस अब मेरे पास, हम कुत्ते बन गए हैं। हाय गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। स्नोफॉल देख लो कितनी हो रही है, अपने हाथ में वाइपर है, गाड़ी से हटाएंगे इसको और आगे चलते हैं। लोग जा नहीं रहे, सब यहीं रुक रहे हैं और बहुत तेज़ है भाई, स्नो स्टॉर्म आया हुआ है। और अपनी गाड़ी के ऊपर बर्फ़ देख लो कितनी है, थोड़ी हमने रात को हटा दी थी, पिछले व्लॉग में आपने देखा था। ये खुलेगा ही नहीं आदमी को। भाई अभी -10 डिग्री है और अपने को नीचे जाना है। लोग दो। हाँ, बाकी और वीडियोस के लिए फॉलो करो। और अभी बहुत एक्साइटिंग कंटेंट आएगा और अभी हम इसको स्नो ड्राइव की वीडियोस आएंगी। ये देखो गाड़ी कितनी गंदी थी, बट बर्फ़ से अब जब बर्फ़ हट रही है, वॉशिंग करवा दी है भगवान ने फ्री में। ये हटानी पड़ेगी नहीं तो व्यू ऑब्स्ट्रक्ट होगा। पहले इसमें पानी भर रहा था, अभी आइस क्यूब बन गया। भाई हम बर्फ़ जमाते हैं ना फ्रीज़र में, ट्रे रखते हैं, तो अब ये अपने ये पैक के लिए। आ जाओ गाइस, लेट्स हैव ऑन द रॉक्स। ऑन द रॉक्स बर्फ़ यहीं से लेंगे अब, देखिए बर्फ़ है ना अब तो। भाई बर्फ़ देखो, स्नो स्टॉर्म में फंसते हैं तो कैसे बर्फ़ गाड़ी पे होती है और कैसे बर्फ़ रोड पे होती है और कैसी गाड़ियाँ स्लाइड करती हैं। हो गया बनाए रखूंगी, छोड़ दूं? कहाँ से? जल्दी कर। भाई जहाँ लोगों ने होटल 2-2 दिन के लिए और स्टे एक्सटेंड कर दिए थे, हम आगे निकल पड़े हैं भाई। हरसिल यहाँ से 5 किलोमीटर और दूर था, तो हमने कहा भाई हम एक्सप्लोर करेंगे अब हरसिल को बर्फ़ में।
चले मैं भी हूँ, मैं तो चल के आ जाऊंगा, तू चलते हुए कि बना लो, जल्दी जा। भाई नाक पूरा लाल हो गया है। एक बार और वेलकम टू द व्लॉग। आज दीपम की जगह मैं व्लॉग बना रहा हूँ, उसका छोटा भाई। उनकी मूंछें थोड़ी ख़राब हो गई थी, इसलिए वो इस वीडियो में आ नहीं रहे हैं। सो अभी हम हर्सिल में हैं और सामने का व्यू देखो कितना सेक्सी है, कितनी बर्फ़ है। बग्गे इसको फ्रंट में करियो, क्या फ्रंट यार। और ये बैंड इस साइड में ब्लैक आइज जमी हुई है। अपना बोनट स्कूप भी नहीं दिख रहा। वो सामने डिज़ायर भाई नहीं चल रही, 4x2 गाड़ियाँ अब यहाँ पे। स्नो स्टॉर्म है आज, ज़्यादा प्रिडिक्टेड है, प्रिडिक्टेड बोला भी नहीं जा रहा। नीचे ठंड में शीशे में भी इतनी जमी हुई है यार कि देख ही नहीं रहा। भाई फाइनली हाइलक्स पे भी स्नो चेन लग गई है। एक कैंपर को साइड दे रहा था तो डिच में 2 टायर गिर गए थे, वो ब्लैक आइस थी पूरी। और ज़्यादा रेस देता तो भाई मेरा डाला ठुक जाता फिर पहाड़ में। भाई ज़रूरत पड़ गई, एक बंदे को साइड दी थी, अब इधर पूरी ब्लैक आइस है। This guy was showing off last night. Look what he is up to now. क्या करवा दिया तो साले भैंचो कैंपर वाले को साइड दे रहे थे फंस गया और अपनी गाड़ी अब नाली में धस गई। अब चेन लगा रहे हैं और अब ये आए जा रहे हैं, भैंचो गाड़ी ठोकेंगे। भाई बर्फ तो पहले सब ऐसे एंजॉय करते हैं भाई, स्नोफॉल स्नोफॉल स्नोफॉल। फिर अब वहाँ से 1 किलोमीटर से हमने सबको जगह दी थी, रिवर्स में लाया हूँ मैं 1 किलोमीटर। और अब जैसे ही ब्रेजा निकलेगी इसको जगह दी हमने। अरे पानी है, पानी पानी है, पानी है, तोड़ दिया हमने वो। भाई आगे जाम लग गया है, ब्लैक आइस है, आगे तो जा नहीं सकते, बहुत गाड़ियाँ हैं। अभी हमारी फंस गई थी क्योंकि ब्लैक आइस थी और अब रिवर्स में हमें पीछे जाना पड़ रहा है। पीछे जाते हुए अगली साइड 8-9 गाड़ियाँ खड़ी हैं, सब स्लिप हो रहा है, तो थोड़ा पीछे जाके देख रहे हैं कि गाइस कैन यू लुक ओवर देयर। हम वहाँ से आए हैं, वो गाड़ियाँ फंसी हुई हैं वहाँ पे, अब रिवर्स में आए हैं वहाँ से लेके यहाँ तक। अब सब आ जाओ हर्सिल। यहीं पे हल्की साइड लगाने की जगह मिल जाए, क्योंकि इस साइड में भी ट्रैक्शन नहीं है बिल्कुल भी। यहाँ पे ब्लैक आइस पे फिसल रही है, सीधा सीधा तो चल सकते हैं जहाँ टायर मार्क्स हैं। भाई स्नो स्टॉर्म में फंस गए हैं, हाथ देख लो जगह जगह से कट स्टार्ट हो गए हैं। और ये देखो फ्रॉस्ट बाइट ऑलमोस्ट स्टार्ट हो गया है मेरा ना, और सुन पड़ गए एकदम। अभी हीटर लूँगा गाड़ी से और तब देखता हूँ क्या है। मेरी बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा जैसे मेरे हाथ में, देखो ये मैं वो नहीं कर रहा जान के, वो हाथ तेज़ हो रहे हैं। भाई बट एक चीज़ हाइलक्स की बहुत अच्छी लगी कि ये सेल्फ रिकवर हुई है, चेन डाल के रिवर्स डाल के। वो मैं रिस्क नहीं लेना चाहता था, मेरी गाड़ी को थोड़ा डैमेज हो जाता अगर मैं ज़्यादा थ्रॉटल देता होता।
और ब्लैक आइस में भाई 1.5-2 किलोमीटर रिवर्स में चलाने के बाद ऐसे ही यू टर्न ढूंढ रहा था। थोड़ी आगे ले, आगे ले, आगे ले। हैं? नहीं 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 नहीं, मार्क पे अभी। ले आ, ले आ, ले आ, निकल गए, निकल गए, निकल गए। बहुत बढ़िया। बोल रहे यार आगे वो चीज के बाद भी रुके, सब जा तो रहे हैं यार। वापस भी तो आ रहे हैं दीपम। यार उनकी बुकिंग होगी भाई, इतनी बर्फ गिर गई है, बताओ ये क्या है। आगे जाम लग गया है। Let's find out what it is. बैठ जा, चला ले इसको। इसलिए बोलते हैं भाई, अगर स्नो चेन नहीं है, 4x2 है और रिस्की है, मत आया करो। अब हमें पीछे 2 घंटे लग गए, किसी को साइड दी, बस साइड देने के चक्कर में हम खड़े रहे और फिर वो गाड़ी पे स्लाइड हो रहे, तो भाई हमारी तो, चली गई डिच में, तो वहाँ से फिर पूरी ब्लैक आइस थी। तो रिवर्स करके रहना पड़ा। रिवर्स करने में भी बहुत टाइम, पहले स्नो चेन लगाई, फिर वो रिवर्स हुई, फिर बाहर निकाल के हम बैक लाते रहे। लोग कहीं थोड़ी सी ज्यादा जगह मिली, वहाँ हम यू टर्न लेके वापस आए। अब लोग सबर भी नहीं करते, यू टर्न भी ऐसी जगह पे ही लिया। हाँ, अब देखते हैं, अब आगे इधर जाम लग गया। जाना तो हमें उस कॉटेज तक था जो आगे दिख रहा है, बट वही जाम लग गया। निकल रही है गाड़ी। चल दीपक भाई बैठ जा, निकाल रहे हैं लोग। हाँ सुधीर भाई जी, क्या हो रहा है? बढ़िया दीपम भाई, कैसे हैं आप? बढ़िया बढ़िया। ये भाई है देहरादून से दीपम भाई। आ जाओ हाथ में लाओ। ये भाई भी मेरे यहाँ है। भाई 3 घंटे हो गए, अब वापस स्नोफॉल स्टार्ट होगी। अपनी गाड़ी इधर है, ये आगे जिमनी है, आगे वो इनोवा एक फंसी हुई है, वो बंदा निकाल नहीं रहा है और कह रहे आगे और गाड़ियाँ फंस गई हैं और स्नोफॉल अब बहुत तेज़ हो गई है ना, तो अपने को निकलने में तो पता नहीं अब क्या ही है। तुम कुछ गलती नहीं करोगे ना तो साला दूसरे वाला करता है और तब आदमी का खराब होता है सब। मौसम भाई बहुत एंजॉयमेंट होती है, स्नोफॉल इतनी सेक्सी हो रही है ना, बट सीन पूरा ख़राब हो गया है क्योंकि वो डस्टर भी आ गया, वो भी धीरे धीरे चल रहा है, बट वही आगे बहुत मुश्किल हो रखी है। 4x2 गाड़ियाँ फिसल रही हैं, मैंने भी अपनी चेन निकाल दी। मेरे को लगा था इधर इतना नहीं होगा, बट देखते हैं। बाकी उधर अपना वो खाना खा रहे हैं उधर रिजॉर्ट में, तो उधर चलेंगे। भाई अब इस डस्टर की हालत देख लो। अब ये भी इस मोड़ पे, इसी कॉटेज में हम रुके थे, हर्षिल कॉटेज। कोई भी हर्षिल जा रहा है तो भाई यहाँ रुक जाना, बढ़िया हॉस्पिटैलिटी है सुधीर भाई की। और ये देख लो कैसे भाई धक्का लगा रहे हैं, बट फेल हो रहे हैं। ये सोच रहा ऊपर से जाने की, वही अपने वाला सीन हो सकता है क्योंकि इधर वापस तिरछी काटनी पड़ेगी। गाड़ी यहाँ पार्क कर दी है। साहिल अपना बैग भूल गया था वापस कॉटेज पे, पता नहीं यार आज क्या ही हो रहा है, अपना वहाँ तक पहुँच ही नहीं पा रहे हैं। जाम, और अब आगे कह रहे हैं कि 3 किलोमीटर आगे भी जाम है और 3-4 घंटे से बंदे फंसे हुए हैं। मैं पूरा गीला हो चुका हूँ। हाँ, आगे जाएं या पीछे जाएं चाचा जी? पीछे नहीं जाता जाट, जाट आगे जाता है हमेशा। भाई यहाँ हालत इतनी खराब हो गई है, लोग ना अपनी गाड़ियाँ छोड़ के वापस पैदल आते दिखे हमें। और ये खा रहा हूँ मैं भाई, ये बचा है बस अब मेरे पास। हम कुत्ते बन गए हैं। क्या स्वाद भाई, मेरे को आता कि अच्छे कभी नहीं लगे। जब आदमी भूखा हो ना तो वो ये भी
better than Oreo. Better than Oreo. अब मैं इसको ही लिख करो करके खा सकता हूँ भाई। अब आगे भी देखो वो गाड़ी वापस नहीं चढ़ पा रही है और यहाँ पे यही चले जा रहे हैं। 100 मीटर चलते हैं, 200 मीटर चलते हैं, फिर 2 घंटे रुकना पड़ रहा है। 4x2 गाड़ियों का तो भाई बहुत बुरा हाल है और 4x4 वालों का बुरा हाल ये है कि उनकी गाड़ी में कोई भी मार देता है। Snowboard जाओ। भाई देखो जब जाट हाथ लगाता है हल्का सा तो पुलिस की रिकवरी गाड़ी भी आगे चली जाती है। भाई पुलिस रिकवरी करने आई थी और खुद फंस चुकी है। रिकवर नहीं हो पा रही है खुद रिकवर नहीं हो पा रही है। और हम भाई बैठे हैं इधर, आगे भी नहीं जा सकते, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक लग गया है, गाड़ियाँ फंस गई हैं, पीछे भी नहीं जा सकते, सेम चीज़ है। तो अब हम अपने वापस कोई होटल ढूंढेंगे बीच में, उधर रुकेंगे और वो तो फिसले ही जा रही है भाई। 4x2 गाड़ी है तो भाई मत आया करो चाहे कैसा भी सीन हो। अब सामने से ये दोनों आगे, मैं सुबह से यूटर्न बर्फ में बहनचो। ये पंच वाले भाई जा पाएंगे क्या? ये भी राम राम सारे भैया ने। वो कैसे आ रहे हैं दिखाना। अब इसके चक्कर में रिवर्स ली और हाइलक्स भैया रिवर्स में ही चलाई है मैंने बर्फ में, और साइड में दे दिया भाई को जगह। पैंट भी गीली होगी भाई, अभी मैंने जैकेट चेंज करी है। बंद कर दिया। चेन तो हमारे पास भी है। बस तो फिर लगाई क्यों नहीं? लगाई उतार भी नहीं फिर। हाँ चेन की तो ऐसे नहीं रहनी। भाई अब यहाँ पे एक एक्सेल 6 फंस गई है, इसको धक्का लगाया। बाकी अब अपने पास 4 आइलक्स हो गई हैं तो हम तो वापस चले। भाई अपने साथ अब एक और बार यूटर्न जब मारा, पीछे से अपने भाई थे अजय भाई, थोड़ी सी ब्रेक करो। तो 3 हाइलक्स और आ रही हैं पीछे। ऐसे स्लो बना रही ठीक है बनाओ। जब आए तो फिर हाँ, सुन दीपम, डस्टर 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 है, डस्टर डस्टर है वही वाली ब्राउन डस्टर, ब्राउन डस्टर। हाँ आओ भैया, बुलाऊं ने, आ जाओ। भाई देखो 1.5 किलोमीटर पीछे ये डस्टर हमें उधर मिली थी और हम आगे 1 घंटा 1.5 घंटा रुक गए। ट्रैफिक में गाड़ियों को धक्का लगाया और ये डस्टर अब धीरे धीरे आई है। उधर लो, उधर उधर। भाई 4 गाड़ियों में आपको बताने के लिए रुका था, इसलिए ना थोड़ी उधर रखना, हम लंबा काट लेंगे, हम लंबा काट के ले जाएंगे। आप थोड़ी सी उस तरफ रखो बस, थोड़ी ना जाने दी। ये वही है जो नीचे आपकी फंसी हुई थी। हाँ हाँ
पिक्चर यही बोलते हैं भाई, जब रोड बनाते हैं तो बेंचो कोई तो बैग ले, कोई तो निकले। जगह ही नहीं थी। यहाँ पे 3-4 जगह है इस रूट पे हर्सिल कॉटेज तक, उसके आगे नीचे तो गन मचा रखे हैं उन्होंने। भी चेक करूंगा, कल दिल्ली जाते हुए सारी लेके अलग से आऊंगा। डालेंगे मेरे को, इसलिए मैंने ये बाइक डाली है, तो मैं कल ही डाल देता। आज मैं नहीं डालूंगा, पर तो चाय इलेक्शन ना। वो वैसे आ रहा है स्क्वाड की तरह। सचिन को रवीना हुड्डा को ना सेटिंग है कि उधर है। फाइनली भाई चारों हाइलैक्स पहुंच गई हरसिल, और अब हम अपने होटल वापस जाएंगे। भाई ये अपनी प्रॉपर्टी है जहाँ पे हम रात को रुक रहे हैं। सुबह तक पहुँच ही नहीं पा रहे थे भाई, जाम की वजह से, गाड़ियाँ, एक्सीडेंट, स्लाइडिंग की वजह से। एक बार प्रॉपर्टी चेकआउट करो, -10 टेम्परेचर है यहाँ पे ना। यो मेट, अपने डेस्टिनेशन पे आ गए हैं हरसिल। ये रे भाई, हमने उनो खेलेंगे थोड़ी देर में, थके हुए हैं। आज तो बहुत गाड़ियों को धक्के मारे हैं और अपनी गाड़ी में चेन लगाई और निकाला, रिकवर किया। फिर अपने एक फ्रेंड आगे थे, हाँ अजय भाई, वो जैसे मैंने बताया था अभी आपको, वो 3 हाइलैक्स और आई थी अपने साथ। तो उन्होंने कहा आगे चलो, कोई नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, देख लेंगे। दिक्कत तो नहीं थी भाई सामने की गाड़ियों से, और जो ट्रैफिक लग जाता है तो बार बार रिवर्स जाना पड़ रहा था, बस वही एक वो था। बट हम फाइनली मेन हरसिल टाउन में आ गए हैं और थक गए हैं, और घूमना है और आगे के ब्लॉग्स देखने हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो एंड टेक केयर। यहाँ बहुत ठंड है, -10 है अभी, तो मैं चला सोने। रात को होने वाले -17। सुन लो भाई, -17, और हम तीनों सोएंगे इस स्नो पॉड में। याद रखिए 17 इज खतरा। इग्लू में। हाँ भाई, ये अपना बाय बाय।